हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। मैं डॉक्टर अरुण कुमार। आज हम बात करेंगे जो लोग प्रोफेशनल सिंगर हैं या स्पीकर हैं, उनको क्या होता है कि वॉइस की समस्या आने लगती है और उनका गला बैठने लगता है। कभी कभी तो क्या होता है, जो प्रोफेशनल सिंगर होते हैं उनका पूरी तरीके से गला बैठ जाता है, पुरानी आवाज पूरी तरीके से नहीं आती हो तो। और कभी कभी क्या होता है, गले में खराश हो जाती हो और सूजन आने लगती हो और कफ भी आता हो। तो ऐसी कंडीशन में अर्जेंटम मेटेलिकम की 30 पोटेंसी 5-5 ड्रॉप सुबह शाम अगर लेते हैं तो आपकी वॉइस की समस्या पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। तो थैंक यू फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।